ये मुल्तानी की केयू के खूखा कफ सिरप है जो कि खांसी और जुखाम और कफ के लिए बेहतर होती है। इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और क्योंकि ये आयुर्वेद से बनी हुई है। एक हमारे मित्र हैं, उनसे मैंने ये ली थी। उन्होंने बताया था कि मुझे खांसी आ रही थी, तो मैंने कहा था कि ये मुझे कुछ बताइए, तो उन्होंने ये दिया और वाकई में काफ़ी काम की ये निकली। इसमें क्योंकि तुलसी पड़ा हुआ है, शरीर के रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए बढ़ाता है, और इसमें लिखा है वसा ये कफ को पतला करके बाहर निकालता है, और कुलंजन सांस लेने में दिक्कत को दूर करता है, यष्टिगंध और पीपली कफ उत्पन्न करने से रोकता है। इस काफ़ी इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दूसरी चीज़ ऐसा ही है, फिजिशियन सैंपल यदि कि लिखा भी है फिजिशियन सैंपल नॉट फॉर सेल। मैंने उन्हें सैंपल के तौर पे लिया था और ये फ़ायदा बहुत अच्छा करती है मेरी खांसी। और जिसको भी मैंने जिसके ऊपर भी जिसको दिया, वैसे तो फिजिशियन के ही कहने पर आपको लेना चाहिए, किसी डॉक्टर के रिकमेंडेशन से ही आपको लेना चाहिए, मगर मैंने ये पूछा था कई डॉक्टरों से, और एक हमारे मित्र हैं वो भी डॉक्टर भी हैं, उनसे ही पूछा था, तो कहा था कि खांसी के लिए इसको ले सकते हैं। आप भी इसको ट्राई करिए, फिर उसके बाद इसका रिज़ल्ट बताइए कि क्या है। मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी, और काफ़ी खांसी, कफ, खराश या सूखी खांसी, सर्दी, जुखाम, सब के लिए काफ़ी बेहतर है ये।